तो हेलो गाइस, देखिए बंद वीडियो कैसे लगता है। पहले उसका खाली ढांचा लिया जाता है, उसको कुछ ऐसे ही केमिकल में गर्म किया जाता है, सही से निकाल के फिर उसको छोटे छोटे पीसेस में थोड़ा सील लगाया जाता है। फिर उसको सही से रखा जाता है और उसको पूरा बारूद पैक किया जाता है। सही से बारूद पैक करने के बाद उसको फिर से हाइड्रोलिक मशीन से जो छोटा वाला होता है ना, आगे से उसमें पूरा पैक किया जाता है और फिर इस बोरी में भर के मशीन में पूरा घुमाया जाता है और फिर इसका सही से पैक कर दिया जाता है। पाउच में हो